आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप नो कॉपीराइट साउंड इफेक्ट कहां से ले सकते हैं, जिससे आपके YouTube चैनल पे और इंस्टा आईडी पे कोई दिक्कत ना हो आगे चल के। रील में यूज कर सकते हो, ब्लॉग में यूज कर सकते हो, कॉमेडी में भी यूज कर सकते हो। ठीक है, तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो आपको क्या करना है, क्रोम ऐप को ओपन कर लेना। ठीक है, और यहाँ से आपको सर्च करना है माई इंस्टेंट, लिखा वैसे ही लिखना। उसके बाद आपके सामने जो पहली वेबसाइट है, ये इसी पे क्लिक करना है, उसके इसी पे क्लिक करना है। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर देख सकते हो सारे ट्रेंडिंग साउंड इफेक्ट यहाँ पर आपको दिख रहे हैं। ठीक है, जो कॉमेडी, ब्लॉग्स, फनी रील्स या कहीं भी यूज होते हैं, यहीं से यूज होते हैं। ठीक है, ये नो कॉपीराइट है। ठीक है, इससे कोई इशू नहीं होता है। तो मैं आपको एक बार प्ले करके दिखाता हूँ। ठीक है, ये पहला सुनिए, इसी पे प्रेस करना है। ठीक है, तो आप पहला ये सुनिए, ये भी सुनिए, ये भी सुनिए। अगर आपको जो भी साउंड इफेक्ट यूज करना है, उसके नेम पे क्लिक करना है। ठीक है, क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख लो, उसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन दिख रहा है डाउनलोड MP3 पे क्लिक करना। ठीक है, 5वें नंबर पे क्लिक करने के बाद मतलब डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद सेव कर लेना है। जैसे कि मैं फाइल में सेव कर लेता हूँ। मेरा साउंड इफेक्ट डाउनलोड हो चुका, मैं आपको एक बार फाइल ओपन करके दिखाता हूँ। ठीक है, जैसे कि सिंपली मैं फाइल को ओपन कर लेता हूँ और यहाँ से मैं जाता हूँ ओपन माई आईफोन, यहाँ पर क्रोम पे जाता हूँ। क्रोम से मैंने डाउनलोड किया क्योंकि, और यहाँ पर देखो पहला नंबर पे फा है। ठीक है, जो मैंने साउंड इफेक्ट डाउनलोड किया, इसी पे क्लिक करके आपको सुनाता हूँ, एक बार सुनिए। अगर आप इस साउंड इफेक्ट को किसी भी कॉमेडी, ब्लॉग या फनी रील्स में यूज करना चाहते हो, तो सिंपली आप जिस भी ऐप से अपना रील या वीडियो एडिट करते हो, सिंपली उसको ओपन कर लेना। जैसे मैं कैपकट से करता हूँ, इस पे क्लिक कर लिया, न्यू वीडियो पे क्लिक कर लिया। मान लो कि मुझे इस वीडियो में लगाना है। ठीक है, इस वीडियो में साउंड इफेक्ट लगाना है। ठीक है, तो ये देखो, ये बच्चा मतलब कुछ रिएक्शन कर रहा है। ठीक है, ये देखो, ये देखो हाथ से कर रहा है। ठीक है, ये थोड़ा फनी टाइप लग रहा है। ठीक है, क्योंकि मैं इससे क्वेश्चन पूछा तो थोड़ा सा रिएक्शन कर रहा है। तो मैं इसको सिंपली से इसका स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ। ठीक है, उसके बाद यहाँ से मैं एक कटआउट लगा देता हूँ, स्प्लिट कर देता हूँ। उसके बाद दूसरा वाला जो क्लिप है उसको ओवरले कर लेता हूँ। ठीक है, उसके बाद इसको थोड़ा सा स्लाइड करके इधर ले जाता हूँ। उसके बाद मैं जिस भी फोटो का स्क्रीनशॉट लिया था, उसको प्लस पे करके मैं गैलरी से ऐड कर लेता हूँ। ठीक है, उसके बाद ऐड करने के बाद इसको सिंपली मैं जूम कर देता हूँ। ठीक है, जो बच्चा ऐसे रिएक्शन कर रहा है, ये देखो, मैं बस एक तुम चक्की पर एक साइड रिएक्शन कर रहा है, ये देखो। उसके बाद मैं आपको साउंड इफेक्ट जो डाउनलोड किया था नो कॉपीराइट वाला, वही यूज करके आपको दिखाता हूँ। ठीक है, तो सिंपली आपको डायरेक्ट फाइल में चले जाना। ठीक है, फाइल में जाने के बाद उसके बाद आपने जो फा वाला साउंड इफेक्ट डाउनलोड किया है, उस पर क्लिक कर लेना। ठीक है, उसके बाद शेयर पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर कैपकट का ऑप्शन दिख जाएगा, इस पर क्लिक करना है। ठीक है, उसके बाद इंपोर्ट ऑडियो टू कैपकट पे क्लिक कर देना है। देखो ये साउंड इफेक्ट यहाँ पर आ चुका। ठीक है, उसके बाद यहाँ से एडजस्ट करते हुए जहाँ से मतलब कटआउट लगाए थे फोटो के हिसाब से, उस पर क्लिक कर देना। ठीक है, इसका वॉल्यूम थोड़ा हाई कर देना है। उसके बाद इसको थोड़ा सा मतलब इसी के बराबर कर देना, जितना मतलब फा वाला साउंड इफेक्ट है। उसके बाद मैं आपको एक बार दिखाता हूँ, पर एक शायरी सुनाओ। ये देखो मतलब कितना ज्यादा फनी लग रहा है देखने में। ठीक है, क्योंकि फा वाला साउंड इफेक्ट फनी है, थोड़ा ट्रेंडिंग है ना, इसलिए। तो आप देख सकते हो, मैंने आपको बता दिया कि आप नो कॉपीराइट साउंड इफेक्ट कहाँ से डाउनलोड कर सकते हो, जिससे आपके आइडिया चैनल में कोई दिक्कत ना हो। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको समझ में आ चुका होगा। ठीक है, अगर आपको ये वीडियो थोड़ा भी इन्फॉर्मेटिव लगा तो प्लीज एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। तब तक के लिए किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ अगले वीडियो में मिलते हैं। तब तक के लिए बाय बाय, लव यू, टेक केयर।